तो हम बताते हैं आपको कि एक अच्छी हल्दी कैसे बनाई जाती है। ठीक है, ये हमारे एक्सपर्ट बैठे हैं यहाँ पे जो खाने वाले केवल है ना, बनाने वाले तो मैं हूँ, ये खाने वाले हैं। सबसे पहले करना ये है कि सामान लेके आना है खरीद के मंडी से, है ना। हाँ, ये ज़रूर करें। मूली वूली नहीं, जैसे कि हल्दी है और मटर है, और क्या है, टमाटर भी चाहिए भाई, रेड रेड कलर के टमाटर होने चाहिए इसमें, कच्चे नहीं चाहिए। और प्याज चाहिए बड़े बड़े,